पूरी तरह से तैयार हैं हम इस परिस्थिति के लिए। और आज जो है मॉक एक्सरसाइज हुई है उसमें पूरी तरह सहयोग कर रहे हैं हम अपनी तरफ से, और पूरी टीम जो है हमारी लगी हुई है मॉक एक्सरसाइज में। तो टोटल कितनी गाड़ियाँ हैं लगी हुई हैं इसमें? जितनी भी गाड़ी मांगेंगे उतनी गाड़ी देंगे, जितनी भी सहायता के लिए कौन सा जिला विभाग प्रशासन शामिल किया है? जी? कौन सा विभाग मॉक ड्रिल में कौन सा विभाग शामिल किया है? NDRF था, सिविल डिफेंस है और फायर सर्विस है, हरियाणा फायर सर्विस है। तो आपके जो फायर ब्रिगेड के जवान हैं कितने लगभग हैं इसमें? अभी मॉक एक्सरसाइज में, हाँ जी। मॉक एक्सरसाइज में 30-35 आदमी लगे हैं जी हमारे। और गाड़ियाँ कितनी हैं इसमें मौके पे? गाड़ियाँ 3 गाड़ियाँ यहाँ आई हैं, और जो जितनी भी गाड़ियाँ मांगेंगे उतनी गाड़ियाँ उपलब्ध करवाएंगे हम। ठीक है।